Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum friends, welcome back to my channel. Be happy and be healthy. I hope guys you are all doing well. तो guys आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एप्पल टी यानी सेब का एक कहवा, सेब की एक चाय। सब लोग हैरान हो रहे होंगे कि सेब की कौन सी चाय होती है। तो गाइज़ मैं आज आपके साथ यही शेयर करने वाली हूँ कि आप कैसे एप्पल टी के ज़रिए अपनी ड्राई कफ से निजात हासिल कर सकते हैं। क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है तो बहुत सारे लोगों का गला ख़राब और खांसी का मसला हो रहा है। तो आज मैं आपके साथ एक आसान सी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ एप्पल टी की, जिसके ज़रिए आप अपनी बुरी से बुरी ड्राई कफ से, बुरी खांसी से निजात हासिल कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपने एक छोटा सा काम करना है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब माय चैनल एंड इफ़ यू वांट मोर वीडियोस देन डोंट फॉरगेट टू टर्न ऑन नोटिफिकेशन। तो फ्रेंड्स बिना वक्त ज़ाया किए चलते हैं वीडियो की तरफ। लेट्स हैव अ लुक ऑन द इंग्रेडिएंट्स दैट व्हाट वी नीड। सबसे पहले हमें चाहिए एप्पल यानी सेब, बाद में हमें चाहिए हनी यानी शहद, और साथ हमें चाहिए 1 मग पानी का। 30 ml ले लो, 40 ml ले लो, वो आप पर डिपेंड करता है जितना आप पीना चाहते हो या बनाना चाहते हो। सबसे पहले तो आपने एप्पल लेना है और इसे पील ऑफ कर लेना है। इस एप्पल टी को बनाने के लिए हमें सेब नहीं चाहिए बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ सेब का छिलका चाहिए। तो सबसे पहले आपने 2 मीडियम साइज़ के एप्पल्स लेने हैं, उन्हें अच्छे से वॉश करना है ताकि जो भी उनके ऊपर डर्ट या डेब्रिस लगी है वो अच्छे से वॉश हो जाए। और उसके बाद आपने इन दोनों एप्पल्स को पील ऑफ कर लेना है। एप्पल्स में क्योंकि वाइटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स जो होते हैं फ्री रेडिकल्स के इफ़ेक्ट को न्यूट्रलाइज़ करते हैं। फ्री रेडिकल्स हमारी हेल्थ के लिए बहुत हार्मफुल होते हैं। एप्पल्स में वाइटामिन्स होते हैं और ये हमारी कफ़ को क्योर करने के लिए बहुत बेस्ट रेमेडी है। ये रेमेडी मैं काफ़ी अर्से से यूज़ कर रही हूँ तो इसका बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट भी है। गाइस इस तरह से मैंने तमाम सेब का छिलका उतार लिया है। अब मैं इन छिलकों को एक पैन में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। क्योंकि मैंने पहले वॉश किया हुआ था एप्पल को तो अब दोबारा वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। पैन में ट्रांसफ़र करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 मग ऑफ वाटर। पानी आपने ऐड करने के बाद फ्लेम ऑन करनी है। फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। इस तरह से मैं आपको दिखा देती हूँ। मीडियम आपने फ्लेम ऑन कर देना है और हमने इसे तब तक पकाना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। और जो हमने पानी ऐड किया था यानी बड़ा मग ऐड किया था तो जब तक वो हाफ़ रह जाएगा ना तब तक हमने इसे अच्छे से पकाना है। तो इसे तकरीबन 10 मिनट लग जाएंगे, 5 मिनट लग जाएंगे। आपने इसे अच्छे से पकाना है। जब वो हाफ़ रह जाए तो आपने इसे उतार लेना है। फ्लेम को बंद करना है और इसे उतारने के बाद अब मैं आपको दिखाती हूँ कि जो मैंने ये बड़ा मग पूरा लिया था तो अब इसका हाफ़ मग हो गया है। एप्पल में विटामिन सी होता है। विटामिन सी हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए बहुत अच्छा होता है। तो गाइज़ आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करिएगा। इस तरह से ये हाफ़ कप रह गया तो अब मैं इसे सर्विंग कप में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। आपने भी तब तक इसे पकाना है जब तक ये हाफ़ रह जाए। तो इस तरह से अब मैंने इसे सर्विंग कप में, छोटे कप में ट्रांसफ़र कर लिया है। ये 1 कप हो गया है, मेरे पीने के लिए काफ़ी हो गया है। तो अब इसमें हमने दूसरी चीज़ ऐड करनी है यानी हनी। हनी की जो विस्कस नेचर होती है ड्यू टू इट्स स्टिकी नेचर, ये आपके इन्फेक्शन को, जो लंग्स में इन्फ्लामेशन और आपके गले में इन्फ्लामेशन हो जाती है, गले की खराश को कम करने के लिए हनी बहुत बेस्ट चीज़ है। हनी इवन के मेडिसिन से भी जल्दी आपको असर दिखाती है, आपकी खांसी को दूर करती है। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। इसे हर कोई यूज़ कर सकता है, बच्चे बड़े सब लोग यूज़ कर सकते हैं। बीपी के पेशेंट और डायबिटिक पेशेंट भी इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत अमेजिंग टी है गाइस। फर्स्ट टाइम यूज़ करने के बाद ही आपको अमेजिंग रिजल्ट नज़र आएगा। 2 से 3 बार यूज़ करें, आपकी खांसी मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगी। उम्मीद है कि फ्रेंड्स आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है। कैसी लगी है वो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। मेरी नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखना है। मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।